أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا رحمة للعالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته All praise and glory belongs to Allah, the one who chose and became happy for us to have Islam as our religion. And He honored us with the utmost honor that He brought the best of His creations. He brought 124,000 prophets, 14 infallibles, and then the friends of His to have the task to deliver their guidance to us humanity. And for this guidance, there was a great price that was paid. The necks of prophets were severed. They were thrown in fire. They had stones thrown at them. They had to walk on thorns. They had garbage thrown at them. They had their kids, their families slaughtered. The friends of Allah subhanahu wa ta'ala had to meet the same fate. So that we can have that guidance by which we are able to submit in totality to the will of Allah subhanahu wa ta'ala. And it is a place of thanks. Imam Ali alayhi salatu wa salam, Allahu salam. He says that even if Allah subhanahu wa ta'ala did not make something as an obligation, meaning even if He had not made salah as an obligation, even if He had not made fasting as an obligation, even if He had not made hajj as an obligation, amar bil maruf wa nahy al munkar as an obligation, if He had made none as an obligation, it would still be just to show thank you for the blessings that Allah subhanahu wa ta'ala has bestowed upon us, it would be wrong to disobey Him. That just the blessings are such that a person should not disobey Allah subhanahu wa ta'ala. Just to become thankful is enough that Allah subhanahu wa ta'ala's will is acted upon, even if He had not made it as an obligation on us to do. We stand where Islam has many different faces today. We stand a place where we are divided among our own selves in the name of Islam. We are divided among our own selves in the name of Allah subhanahu wa ta'ala. We are divided among our own selves in the name of the Prophet. We are divided among our own selves in the name of Imam Ali alayhi salatu wasalam. We are divided on the basis where we are supposed to be united. Yani jin cheezon pe hamara ittefaq hona chahiye tha, ittihad hona chahiye tha,
हम उन्हीं चीज़ों की बिना पे एक दूसरे के साथ इख्तलाफ रखे हुए हैं, हम बटे हुए हैं। जब पूछा जाए आप क्यों बटे हुए हैं अपने मुसलमान भाइयों के साथ, वो कहते हैं खुदा की वजह से। पूछें क्यों बटे हुए हैं, कहते हैं रसूल की वजह से। पूछें क्यों बटे हुए हैं, कहते हैं उनके वसी की वजह से। और ये जो इख्तलाफ है, इसकी रीज़न, इसकी जड़ जो है वो है कि हर कोई इस्लाम को अपने मतलब के मुताबिक उसकी तफसीर करता है और उसको समझता है। सो द रीज़न व्हाई वी आर सच इज बिकॉज ऑफ द इंटरप्रिटेशन दैट वी हैव ऑफ इस्लाम। If 124,000 prophets were to be put in a room, you will find that there will be no difference of opinion. There will be no differences among themselves. There will be nothing that will set them apart. Because they will be united under one banner, and that banner would be the will of Allah subhanahu wa ta'ala. Because the will of Allah is only one, but the will of people are many. We have a label machine in our hands by which we label people. हम देखें वो जो प्राइस के लिए मशीनें होती हैं, वो प्राइस आप लोगों ने काम किया हुआ है, ज़ाहिर है हमारे आपने उससे देखा हुआ है आपने कि वो प्राइस टैग लगाने के लिए नंबर लगा लेते हैं 9.99, 99 cents, 3.99, और वो लेबल लगाया जाता है हर चीज़ पे, जो कीमत चाहते हैं वो लगा देते हैं। इस तरह से हमारे हाथों में एक लेबल की मशीन है जो हम एक दूसरे पे लगाते हैं, उस लेबल में हम खुद ही फिट कर देते हैं इनकलाबी ठक, मसलन मौलाई, लिबरल या मॉडर्न मुसलमान। मुझे नहीं पता आप लोग क्या लेबल लगाते हैं, रोशन फिकर ठक। हाँ, वी हैव दिस सॉर्ट ऑफ लेबल मशीन वेयर वी आर लुकिंग एट मुस्लिम्स, बट विद द मुस्लिम्स वी आर गोइंग टू पुट समवन इन द लेबल ऑफ इनकलाबी, वील पुट अ लेबल ऑफ मौलाई, वील पुट द लेबल ऑफ लिबरल, रोशन फिकर और whichever term, the modern Muslim, whichever term you want to give. And we feel that it is our right. ये हमारा हक है, हमें इस तरह से फील होता है कि ये हमारा हक है कि हम जब तक किसी शख्स के ऊपर लेबल ना लगा दें तब तक हमारे हक को पूरा नहीं हुआ, यानी कोई चीज मिसिंग है। मुतासिफाने और सद अफसोस कि हत्ता ये जो लेबल हम लगा रहे हैं, इवन दिस लेबल्स दैट वी आर पुटिंग, वी डू नॉट अंडरस्टैंड व्हाट द नेम और द वर्ड इज। हमसे अगर कोई पूछ ले, somebody asks you, what is inqilabi? We don't know. What is maulai? We don't know. Liberal कौन होता है? I don't know. लेबल सब पे लगा रहे हैं। Inqilabi is from the word qalb. Our topic is Islam, by the way. If you lose track somewhere, our topic is Islam. So keep that in mind. And everything, inshallah, if Allah subhanahu wa ta'ala wills, what we will talk about is in the reference of Islam. Qalb, in English, when you look at the meaning, it comes in the meaning of heart. Dil. Although this pump, which is pumping blood inside of my veins, hopefully it will continue working by the end of this hour. If it doesn't work, then I'm sorry. But it's just a pump. It's pumping blood inside of my veins. And because it is the focal point for this blood to be pumped, as an honorary degree, it has been called heart.
दिल, ठीक है. कल्ब इन द मीनिंग ऑफ इस्लामिक साइंसेज देर आर मेनी डिफरेंट मीनिंग्स, बट वन मीनिंग विच इज क्वाइट प्रिसाइज एंड वी कैन टेल यू, इट इज द फोकल पॉइंट ऑफ योर अटेंशन ऑफ द सोल. Meaning who you are in essence, from where you have the focal point by which you are able to become attentive towards something is called qalb. Meaning whichever direction your soul is looking through, it is called qalb. Inqilabi is that person who was 180 another direction, uski rooh ki tawajjuh maslan north ki taraf thi, kuch aisa hua ki wo munqalib ho gaya. Allah subhanahu wa ta'ala ne usko munqalib kar diya, meaning that the focal point that he had towards the north, now it is towards the south. 180 degrees change. But if that focal point is still towards north, you cannot call this person inqilabi. Aapko is inqilabi us waqt kahenge jab waqian uski tawajjuh ka markaz hata. Sahi saath muqallib al qulub. Allah subhanahu wa ta'ala is muqallib al-qulub, yani Allah subhanahu wa ta'ala is that being that can change the direction of the focus of an individual. If that individual was focused towards the worldly things, towards the love of this world, he is muqallib al-qulub, who can change that direction towards him. Jab us shakhs ki tawajjuh khuda ki taraf aa jayegi to aap us shakhs ko kahenge inqilabi. लेकिन अगर उसकी तवज्जो अभी भी दुनिया की तरफ हो, खुदा से दूर हो, दुनिया की हुक्म ही पड़ा हो, अगर वो हर एक चीज को अपनी शहवात ही की निगाह से देख रहा हो, अपनी ही मर्जी के मुताबिक काम करना चाहे ना कि खुदा की मर्जी के मुताबिक, तो आप उस शख्स को इनकलाबी नहीं कहेंगे. Maulai, yani the person who is a slave of a master. Maulai, yani wo shakhs jo ke apne maula ka kya hai, ghulam hai. Agar uske maula Ali hain, to iska matlab hai ki Imam Ali ne jo keh diya, agar kehte hain tandoor mein, अगर कहते हैं कि सिजदे में, अगर कहते हैं कि जिभे में, जिभे समझते हैं, अगर कहते हैं जंग में, तो जंग, यानी मौला जो कहे, मौलाई उसके सामने अपने सर को तस्लीम कर. मीनिंग समवन हु इज अ मौलाई, व्हाटएवर मौला सेज ही डज, देयर इज नो टू वेज अबाउट इट, देयर इज नो थिंकिंग अबाउट इट. Whatever the master is saying, this person will do. If the master says, don't lie, a person who's maulai does not lie then. Phir jo maulai hoga, wo jhoot nahi bolega. Agar maula kahega ki hasad nahi rakh sakte, to hasad nahi rakhega. Agar maula kahega namaz padho, to namaz padhega. Yani jo maula kahega, wo usko करेगा. अब अगर कोई शख्स अपने मौला की बात नहीं मान रहा, इफ एनीबॉडी इज नॉट लिसनिंग टू देयर मास्टर, दैट मींस दैट यू कैन नॉट कॉल दैट पर्सन मौलाई. फिर आप उसको मौलाई नहीं कह सकते. मौलाई तब कहेंगे जब वो हर एक हुक्म के सामने अपने सर को तस्लीम कर रहा है. अगर कोई मौलाई है, उसे पूछें, भाई नहजुल बलागा कभी उठाया? यू एवर लिफ्ट अप नहजुल बलागा? व्हाट इज दैट?
Najul Balagha is the sermons of Imam Ali alayhi salatu wasalam, your Mawla. Kalimatul Qisar of your Mawla, the short sayings of your Mawla. The way to live your life is described in that. The will of your Mawla is in Nahjul Balagha. Mawla kya chahte hai? Nahjul Balagha ko utha ke dekhe kya chahte hai? To agar Mawla hi hai, to Nahjul Balagha ko padh ke usi tarah se ban jaye. Ye ho gayi? Kya? Mawla hi. इसी कॉन्टेक्स्ट में आपको तीन लफ्ज और बता देते हैं, फिर आगे चलेंगे. सही है. एक लफ्ज हम इस्तेमाल करते हैं मुरीद, एक करते हैं गुलाम और एक करते हैं शिया. थ्री वर्ड्स वी यूज, मुरीद, स्लेव एंड शिया. मुरीद इज समवन हु हैज, जिसके पास अकीदत होती है, समवन हु हैज लव. Murid, loves. Slave, ghulam, is majboor, is, does not have a choice, does not own anything. All that is owned is by the master, and the slave will do even if the slave does not want to do. Ghulam majboor hota hai, ghulam ke paas khud se kuch nahi hota, jo hota hai uske malik ke paas hota hai. To मालिक की अगर वो हुक्म की तामील भी करता है तो वो इस वजह से करता है कि वो मजबूर है, वो गुलाम है. शिया ये अब कौन है? वो कहेंगे मैं हूं शिया. Somebody says I'm Shia, it's like me saying I'm a doctor. Just because I can print the cards that I'm a doctor doesn't mean that I become a doctor. I will only become a doctor if I go to some sort of university, study, and then do my residency, and then I am a doctor. Just by me calling myself a doctor, I do not become a doctor, right? Ab Shia kya hota hai? Ye zara sun le, aur kyunki ab hamara topic Shia ka nahi hai, Islam ka hai. Kyunki humne Islam ko Shia se kya juda kiya ya connect kiya? चले ये अब कजावत कोई और थी. शिया इज दैट स्लेव हु बिकम्स सबसर्वियंट टू द विल ऑफ द मास्टर बाय चॉइस. शिया इख्तियार के साथ गुलामी को इंतखाब करता है. वो मजबूर नहीं होता, वो अपने आप को मजबूर तसव्वुर नहीं करता. वो ये नहीं करता कि मैंने इस काम को करना है क्योंकि मैं मजबूर हूं, क्योंकि मेरे मालिक ने, मेरे मौला ने कह दिया है. बल्कि वो अपने इख्तियार से अपने मौला के सामने एक गुलाम बन जाता है और इंतखाब करता है कि जो मौला कहेगा मैं वो करूंगा. अब इन तीन लफ्जों में कितना फर्क है. मुरीद इज समवन हु लव्स, Ghulam who obeys but is obeying with, is obeying but it's not obeying by choice. But Shia is that individual who becomes a slave by choice, that says that I have chosen my master to be Ali and I'm going to obey with choice. And that we have very few. मुरीद बहुत है, और यकीन करें अब मुरीद इतने नहीं चाहिए, बहुत हो गए मुरीद. मुरीद तो हिंदू भी होते हैं, नहीं? मुरीद तो हिंदू भी होते हैं इमाम हुसैन के. वो न्याज सारी करते हैं, मातम करते हैं, नहीं होते? एक डॉक्टर साहब थे इंडिया गए, उधर एक हिंदू होता था, उस वो चला गया इस दुनिया से. जब चला गया तो हिंदुओं के अंदर ये होता है कि वो उस मैयत को जो है वो जला देते हैं. तो उन्होंने उसको अपना अपने तरीके से जो है वो जनाजा किया, जला दिया. मुसलमानों के पास वो दो हिस्से लेकर आए उसके जिस्म के, जो कि जले नहीं थे. एक उसका हाथ था और दूसरा उसके सीने का कुछ हिस्सा था. उन्होंने आके मुसलमानों को दे दिया. उन्होंने कहा कि ये तुम्हारी चीज़ें हैं, ये हमारी नहीं है. ये वो हाथ था जो कि जुलूस के अंदर चल के मातम करता था,
और वो सीना था जिस पे वो हाथ गिरता था। ये दो चीजें नहीं जली, इनको लाके मुसलमानों को दे दिया। मुरीद इमाम हुसैन के हिंदू हैं, सिख हैं, काफिर हैं। इमाम अली के मुरीद काफिर हैं, हिंदू हैं, आप सबको पता है। हमें मुरीद और नहीं चाहिए। अगर हम चाहिए इस वक्त तो कुछ गुलाम चाहिए। अगर कुछ गुलाम अपने इख्तियार से गुलाम बन जाए तो हमें 313 चाहिए। अगर 313 हो गए, इफ वी हैव दोस स्लेव्स हु बाय देयर चॉइस बिकम स्लेव्स ऑफ द मास्टर, हमारे सामने खड़े होंगे इमाम साहब। मजबूर वो शख्स होता है जो कहता है कि मैं नमाज पढ़ रहा हूँ, लेकिन मजबूरी है। गुलाम की एक सिफत बयान करके आगे चलते हैं। कहते हैं आगा साहब नमाज पढ़ें, कहते हैं यार आगा बड़ी मुश्किल है नमाज पढ़नी, लेकिन अगर वो गुलाम है ना तो वो पढ़ ले, मुरीद है तो नहीं पढ़े। गुलाम है ना, वो कहेगा मास्टर ने मौला ने कह दिया नमाज पढ़ो, अब मेरा दिल नहीं चाह रहा नमाज पढ़ने को, मैं मजबूर हूँ, लेकिन क्योंकि मैं मौला का गुलाम हूँ मैं नमाज पढ़ लूँगा। चुना उन्होंने देखा कि एक तेहरान के अंदर मस्जिद थी, इन तेहरान देयर वाज अ मॉस्क, दिस पर्सन वाज अ मर्चेंट वुड कम एंड ही वुड जस्ट प्रे यू नो वेरी वेरी क्विकली एंड देन ही वुड लीव। सो व्हेन ही वाज प्रेइंग एंड ही प्रेड रियली रियली क्विकली, ही वाज अबाउट टू लीव, द आयतुल्लाह सेड टू हिम दैट लिसन, Was this a namaz? Was this really salah that you did? He said, you know, I know that this was not my salah. This was not salah. This is not how salah should be. I know that. I just wanted to show to Allah subhanahu wa ta'ala that I am not a yaghi. Ke main baghi nahi hoon. Mujhe pata hai ye namaz namaz nahi thi. लेकिन मैं सिर्फ खुदा को ये दिखाना चाह रहा हूं कि मैं बागी नहीं हूं, मैं बगावत नहीं किए हुए। ये कैसे मसला हल होगा? अब लिबरल के ऊपर बात कर लें। लिबरल, अब इसकी बड़ी मुश्किल है कि कोई सही तरह से एक आपको डेफिनेशन दे दी जाए। इट्स क्वाइट लिटिल बिट डिफिकल्ट। But liberal could be an individual which sees that Islam is a religion of all times, and because Islam is a religion for all times, then Islam can be put on any culture, and that a person can be a Muslim and they can live anywhere in the world. But what we have, the issue with the liberals is that they are not putting the cookie cutter of Islam on the door, but they are making their own cookie cutter. Problem ye ho gaya hai ki jaisa hota hai na cookie cutter, dekha aapne bachchon ke liye example thi, you know, you guys when you want to make cookies you have like a cookie cutter and you have dough. So let's imagine dough as a culture, as a country, as a place, and then cookie cutter being the rules and regulations of Islam. So you can go anywhere, live anywhere, and put that cookie cutter on top of that place. Whatever comes inside, you take it. Whatever is outside, you discard it. Understand? लेकिन वो क्या कर रहे होते हैं? वो इस्लाम को बफे की तरह लेते हैं। बफे का समझते हैं ना? कि अब आप गए, रेस्टोरेंट है, बफे है। अब जो पसंद आई वो चीज ले ली, जो नहीं पसंद आई उसको का छोड़ दो। तो बिकम्स लाइक दैट फॉर देम, इस्लाम बिकम्स लाइक अ बफे, सो दे विल पिक एंड चूज व्हाटएवर दे लाइक फ्रॉम इस्लाम एंड देन दे विल पुट दैट ऑन टॉप ऑफ दैट कल्चर वेयर दे लिव एंड देन दे से दैट वी आर मॉडर्न मुस्लिम्स, वी आर लिबरल। सो हाउ, वेयर इज द प्रॉब्लम नाउ? The problem is actually not in the words as much, because if the words are understood, then those words can be put on somebody if the actions relate to it. But the problem is on the interpretation. That what is the interpretation of a person who is called an inqilabi? What is the interpretation of a person who is called a mawlai? And what is the interpretation of a person who is called
liberal. And then this way, Islam becomes a religion of interpretation on the will and the whims of human beings. Allah subhanahu wa ta'ala has not created religion this way. He has created religion in a very precise manner, as He has created this universe in a precise manner. Everything connects. Everything is needed. Even if one little thing, it can be the spark plug. If it's taken out, the whole car of Islam doesn't work. गाड़ी होती ना, उसमें स्पार्क प्लग कितना छोटा सा होता है, उसको निकाल दें। अब गाड़ी 2 लाख की हो, 2.5 लाख की हो, 10 लाख की हो, स्पार्क प्लग निकाल देना, काम नहीं करेगी। इस्लाम में से एक आप चीज निकाल दें, एक कितनी चीज छोटी सी करें, कुछ क्या छोटी चीज होगी इस्लाम में? मसलन वदू, वदू इज व्हाट इज इट, अ स्मॉल थिंग. What are you doing? You're putting water on your face, you're washing your arms. Right? You take that out, or if you do not know how to do it, or you perform it wrong, you take that out, and then what happens? Because you did not do wudu properly, because you took that out, now your salah is not accepted. After your salah is not done, then that pillar of Islam is gone. And when that pillar of Islam is gone, on the day of judgment, when that question is asked, did you pray? छोटी सी चीज है वदू. हम इस्लाम की गाड़ी में से जो दिल चाह रहा होता है, हिजाब को निकाल दो, दाढ़ी को निकाल दो, जो मर्जी की चीज निकाल दो, बस कुछ नहीं होता. खैर है, कुछ नहीं होता. हम ये नहीं समझे कि अल्लाह सुबहाना व तआला ने इस कायनात को जिन असूलों पे बनाया है, उन्हीं असूलों पे इस्लाम है. अगर कायनात के अंदर थोड़ी सी चीज़ को निकाल दिया जाए, पूरी कायनात ख़त्म हो जाएगी, तो कैसे हो सकता है कि इस्लाम में से आप एक छोटी सी चीज़ निकाल दें और फिर कहें कि मेरे पास इस्लाम है? इन द ओशंस देयर इज अ सर्टेन लेवल ऑफ सॉल्ट व्हिच इज मेंटेन्ड. If that level of salt goes a little bit off, everything on this earth will be finished. What will happen is that in the food chain, those little unicell or organisms that are there by which that food chain begins, they will die, and then slowly, slowly, the things that eat those things will die, and slowly, slowly, those things that eat those things will die, and before you know it, the whole of the ocean would be dead. It would have meat that would be rotting. It would be a pollution. There would be bacteria. There will be things that you cannot imagine. And all of these things will go up on the sky. When they evaporate, and that rain, when it will come down, then the grass will be gone, the plants will be gone, the animals will be gone, and human beings will be gone. And before you know it, the whole earth is dead. Why? Because a little bit of the level of salt became up or down. We do not have a choice, my brothers and sisters. We do not have a choice. If we are going to take Islam, we have to take it exactly how it is. And then once we take it exactly how it is, we are going to be only left to look in the direction of Aimma Masumin alayhi salam. And when we look towards the direction of Aimma Masumin alayhi salam, we are going to be forced to be able to look towards those individuals who have understood the pure Islam, who have understood the Islam which is without the wrong interpretation. The ones who have spent their life trying to get to that pure Islam. We are going to be forced to look at them, and then they are going to be the ones who will show us the path of Aimma Masumin, and
through that path of Imam Masumin alayhi salam, we'll be able to look at the path of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, and through that we will look at the path of the 124,000 prophets, and through that we will understand what is that religion that Allah subhanahu wa ta'ala has said that it is the only religion and no other religion. Christianity is the face of Islam. Do you know that? 2,000 years ago or more or less, the individuals who had these religions were not called Christians, they were called Muslim. Unka naam Isai nahi tha. Hazrat Isa alayhi salatu wasalam Islam ke paigambar hain. Aur jin logon ne Hazrat Isa alayhi salatu wasalam ki talimat pe us zamane mein amal kiya wo musalman the. Ye Islam deen Islam ke paigambar hain. Us Islam ki shakal aaj aap dekhein to wo kahan tauheed aur kahan shirk. हर दीन जिस दीन को आप देख रहे हैं वो इस्लामी की मशुदा शक्ल है. आज की दुनिया के अंदर हमारे पास जो मुख्तलिफ चेहरे हैं इस्लाम के वो भी मशुदा हैं. अगर इस्लाम का चेहरा चाहिए कि जो मस्क ना हुआ हो उसके लिए एक रास्ता है. उस रास्ते को इमाम की एक हदीस है, उस हदीस के हवाले से बात करते हैं और कोशिश करेंगे कि आप हमारे पास वापस आ जाएं, आपकी तवज्जो वापस आ जाए. आप अगर कहीं पे घर चले गए थे तो वापस आ जाएं, काम पे चले गए थे तो वापस आ जाएं, जहाँ जहाँ थे वहाँ से आपको इंशाल्लाह वापस बुलाएंगे, एक सलावत पढ़ दें. इफ़ यू लुक इन नहजुल बलागा आई बिलीव इट्स इन कलिमातुल किसार एंड द नंबर इज़ 125. इट कुड बी 125 और 124 डिपेंडिंग ऑन द ट्रांसलेशन और the version of Nahjul Balagha that you have. Imam says, Al-Islam huwa taslim. Islam is submission. Wa taslim huwa al-yaqeen. And submission is conviction. Wa al-yaqeen huwa tasdeeq. Conviction is endorsement. Al-tasdeeq huwa al-iqrar. Endorsement is confirmation. Wal iqrar huwa al ada. Confirmation is sense of responsibility. Wal ada huwa al amal. And the sense of responsibility is action. And Imam says that no one has ever explained Islam, or nobody will be able to ever explain Islam in this manner. Do we understand? Al-Islam huwa taslim, wa taslim huwa al-yaqeen, wal-yaqeen huwa tasdeeq, wa tasdeeq huwa al-iqrar, wal-iqrar huwa al-ada, wal-ada huwa al-amal. Samajh mein aa gaya? Chale reverse engineering kare. Let's do some reverse engineering. So, Islam is submission, submission is conviction, conviction is endorsement, endorsement is confirmation, confirmation is sense of responsibility is action. Right? If there is no action, there is no sense of responsibility. If there is no sense of responsibility, there is no confirmation. If there is no confirmation, there is no endorsement. If there is no endorsement, there is no conviction. If there is no conviction, there is no submission. And if there is no submission, there is no Islam. अगर अमल नहीं तो फिर अदा नहीं, अगर अदा नहीं तो तस्दीक नहीं, इकरार नहीं, अगर इकरार नहीं तो तस्दीक नहीं, अगर तस्दीक नहीं तो यकीन नहीं, अगर यकीन नहीं तो तस्लीम नहीं, अगर तस्लीम नहीं तो इस्लाम नहीं. समझ में आ गई? अगर इतना ही आसान होता तो आज हम लेबल मशीन ना लेके खड़े होते. अभी अगर मैं एक नाम ले लूँ ना, अभी इस वक्त अगर मैं एक नाम ले लूँ ना, तो फौरन आपकी लेबर मशीन तैयार हो जाएगी, फौरन तैयार हो जाएगी और आप लेबल लगा देंगे. और लेबल लगाने के बाद फिर मैं जो कहूँगा उसको उसी फिल्टर से देखेंगे. इसलिए मैं वो नाम नहीं ले रहा अभी, ताकि आप पहले समझ जाएं
बगैर बायस के साथ समझ जाएं और फिर अगर नाम की जरूरत पड़ी तो ले लेंगे। एक सलावत पढ़ दो। तो ये दिस इज अ लेसन फॉर अस दैट इफ यू आर नॉट एबल टू परफॉर्म द ड्यूटीज ऑफ इस्लाम दैट मींस वेयर द प्रॉब्लम लाइज इज दैट वी डोंट हैव अ सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी। If we think that we have sense of responsibility, then the problem lies that maybe we are not confirming something. And if we are confirming everything, then the problem lies that we are not endorsing something. And if we are endorsing everything, then the problem lies that we are not convinced on something. And if we are convinced on everything, then the problem that lies is that we do not have submission. And this is the biggest problem. Like I said yesterday, who does not know that lying is bad? Is there any person who says that, no, I don't know lying is bad? Even a 4-year or 5-year-old kid knows that lying is bad. Who is there who says that eating the flesh of the person that you are backbiting of, it is haram? Is there a person? Backbiting. It's quite interesting, even the English word. पीछे से खाना यानी बैक बाइटिंग मीनिंग समबडी स्टैंडिंग इन द बैक एंड देन बाइटिंग माय बैक नोचना गीबत यानी ईटिंग द फ्लैश ऑफ दैट पर्सन दैट यू आर डूइंग गीबत ऑफ मीनिंग इफ यू वर टू डू माय गीबत इन दैट सेंस इट मीन्स इज दैट आई एम लाइंग डेड ऑन दिस फ्लोर एंड यू कम अप and you are sinking your teeth into my dead flesh and enjoying it. Who's there a person who would say that no, this is wrong? Who does not know that namaz is wajib? Who does not know that fasting is wajib? Who is there who will tell me that I don't know these things? Everybody knows these things, then why are we not able to do it? The reason why we're not able to do it, हमसे क्यों नहीं होते ये सारे काम, मसला कहाँ पे आ जाता है कि हमारे अंदर तस्लीम नहीं है। We do not have submission. अगर हमारे अंदर तस्लीम हो तो हमारे अंदर यकीन होगा तो फिर तस्दीक करेंगे तो इकरार करेंगे तो अदा करेंगे तो अमल करेंगे। मसला कहां पे आके खत्म होता है कि हमारे पास सबमिशन नहीं है। अब सबमिशन को कैसे लाया जाए, अगर चाहते हैं तो थोड़ा और एक्सप्लेन कर दें। ये इतनी नहीं थी आपसे, कभी नहीं मुझे तस्दीक मिली। जरा जोर से सलावत पढ़ो। देखिए आगा, अगर आपसे ये कहा जाए, इफ वी से टू यू दैट यू आर ऑलरेडी सबमिसिव, दैट यू आर बोर्न सबमिसिव, दैट यू आर बोर्न एज अ स्लेव, दैट यू आर बोर्न टू सबमिट, इफ आई वाज टू से दैट टू यू, देन इट वुड बी वेरी इजी, राइट? दैट यू आर मैन्युफैक्चर्ड एज अ स्लेव। यू एंड आई, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. I have not created jinn or man other than for the fact of submission, for the fact of what we end up saying worship. But to be abd, to be slaves. We are born slaves. We come into this world as slaves. Our body is a slave. My body is in submission to the will of Allah subhanahu wa ta'ala. It's a Muslim. Can my heart say, no, I'm not going to follow the rules by which Allah subhanahu wa ta'ala created me? No. Can my heart say, I want to become lungs? Can the lungs say, I want to become the heart? Yeah. It is Muslim, it is in submission, in totality. The sun is in submission. The moon is in submission. The night and day are in submission. Every single thing that Allah subhanahu wa ta'ala has created is in submission. Fir'aun was in submission. Yahan pe ab thoda sa masla ho gaya. Fir'aun bhi slave tha.
फिरौन का जो जिस्म था मुसलमान था, रूह फिरौन की थी। जिस्म मुसलमान का था लेकिन जो रूह थी ना उसमें फिरौनियत थी। इस तरह से बहुत सारे मिल जाएंगे आपको, जिस्म मुसलमान है रूह में फिरौन है। अपनी इर्द गिर्द ही देख सकते हैं, ज़्यादा दूर नहीं जाएं, शायद हो सकता है जिस जो कह रहा है वो भी ऐसे ही, कि हमारा बस नहीं चलता कि किसी को कह दे अना रब्बा कुमला आला, बस चलता होता तो शायद कह भी देते। द बॉडी दैट अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्रिएटेड ऑफ फैरो वाज इन सबमिशन इन टोटालिटी, बट द सोल वाज नॉट इन सबमिशन। देयरफॉर एवरीथिंग दैट अल्लाह सुब्हानहू व तआला हैज क्रिएटेड इज सबसर्वियंट, इज इन सबमिशन। We are created as slaves, but we've been given the choice, which is not a choice given to anything else that Allah subhanahu wa ta'ala has created. That you can choose your master. You are going to be slaves, but you have the decision to choose your master. Do I choose the master as my eyes, or do I choose the master as Allah? When do you choose the master as your eyes? When you're looking at those things that you know that Allah subhanahu wa ta'ala has forbid. That time, you are the slave and the eyes are the master. When we are submitting to our lowly desires, then those lowly desires are our master and we are the slaves. Can I ever become free? Like for example, I am thirsty, so I have to submit to thirst. अगर मुझे प्यास लगे तो मुझे प्यास के सामने अपने सर को झुकाना पड़ेगा, सर झुकाऊंगा यानी पानी पीना पड़ेगा। अगर भूख लगेगी तो मैं भूख के सामने अपने सर को खम करना पड़ेगा, नहीं करूंगा तो मर जाऊंगा। अगर सांस लेना है तो ऑक्सीजन के सामने अपने सर को खम करना पड़ेगा। अगर बच्चे चाहिए तो उनके सामने अपने सर को खम करना पड़ेगा। अगर पैसा चाहिए तो किसी बॉस के सामने सर खम करना पड़ेगा। यानी इंसान अपनी पूरी जिंदगी के अंदर सवाए सबमिशन के और कुछ करता ही नहीं है। लेकिन जहां पे हमें कहां पे फ्रीडम मिलेगी, कहां पे हम आजाद होंगे, जब हम इन सारी चीजों के सामने अपने खम सर को खम करेंगे उन कवानीन और उस इस्लाम के दायरे में, तो तब हमें फ्रीडम मिलेगी। यानी जब मैं भूख को खुदा के अहकामात के मुताबिक पूरा करूंगा, जब मैं प्यास को खुदा के अहकामात के मुताबिक दीन के मुताबिक पूरा करूंगा, जब मैं जॉब खुदा के अहकामात और उसके कवानीन के मुताबिक करूंगा, हत्ता मुझे किसी और के सामने भी अगर अपने सर को खम करना है तो मैं उसी के सामने कर सकता हूं जिसके खुदा ने कहा कि उसके सामने सर को झुका दो। अगर किसी उस शख्स के सामने सर को खम कर दिया जिसे खुदा ने कहा कि ना करो, तो उसमें आजादी नहीं है। सही। तो अगर आप चाहते हैं कि आप में तस्लीम आप में ऑलरेडी है, सिर्फ ये डिसाइड कर लें कि हर एक अमल को अगर करेंगे तो वो खुदा के बताए हुए दीन के मुताबिक करेंगे, और अगर ऐसा करेंगे तो आपके अंदर तस्लीम आ जाएगी, यकीन आ जाएगा, यकीन आएगी तो तस्दीक आ जाएगी, तस्दीक आएगा तो इकरार आ जाएगा, इकरार आएगा तो अदा आएगा, अदा आएगा तो अमल आ जाएगा। यानी फिर आपके पास पूरा का पूरा इस्लाम क्या आ जाएगा। यकीन के हवाले से थोड़ी सी बात करते हैं, क्योंकि तस्लीम के बाद यकीन है। ज़ाहिर है कि हमारे पास वक्त नहीं है। आपका यकीन और मेरा यकीन क्या है? नहीं है? सिर्फ इस पे थोड़ी सी बात करते हैं। आया यकीन है कि क्यामत है? नहीं है यकीन। मैं कहता हूं अगर मुझे यकीन हो जाए कि क्यामत है तो मैं बदल जाऊंगा। अगर इफ आई एम कन्विंस्ड दैट देयर इज अ डे ऑफ जजमेंट, आई विल नॉट सिन इवन वंस इन माय लाइफ। इफ आई एम कन्विंस्ड, हाउ? जस्ट लाइक आई एम कन्विंस्ड दैट माय हैंड विल बर्न इफ आई गो नियर फायर।
Would there be anybody who would put hand in the fire? If they're convinced that the hand is going to burn, nobody is going to put hand in the fire, even once. They go, okay, yaar, kuch nahi, lighter jala do. Lighter hi to hai, chota sa hai. Haath lagao to se. Kaha nahi, chota hai, phir bhi jalega haath. Even conviction-wise, we have not gotten to the point where we are convinced on the Asool-e-Deen that we have. मुझे यकीन है कि खुदा मुझे देख रहा है सुन रहा है अगर मुझे यकीन होता कि खुदा मुझे देख रहा है और सुन रहा है मैं एक गुनाह ना करूं यह भी काफी है कि इंसान कभी कोई गुनाह ना करे तो यकीन आएगा कैसे आपको एक स्टोरी बताते हैं और फिर खत्म दो स्टूडेंट थे जिन्होंने कहा कि हम देखना चाहते हैं कि इमाम रजा शफा कैसे देते उन्होंने कहा कि हमने सुना है जाहिर है कि सुना है कि इमाम के मोजज़ात हैं और करामात हैं और लोगों को शफा मिलती है वो ठीक हो जाते हैं तो उन्होंने कहा कि हम मशहद का सफ़र करेंगे सिर्फ इसलिए कि देखें जस्ट टू गेट कन्विंस दैट ही कैन हील द सिक उन्होंने मशहद आए हरम में बैठ गए हरम में बैठे तो अब इंतज़ार कर रहे हैं कि कोई मौजा होगा देखेंगे बैठे यू नो दे आर सिटिंग देयर फॉर आवर्स नथिंग इज हैपनिंग वन ऑफ द स्टूडेंट्स सेड दैट आई एम टायर्ड मुझे अब थक गया हूँ तो ही वेंट टू द मुसाफिर खाना टू द होटल द वन स्टूडेंट लेफ्ट एंड ही स्टेड बैठ गया देखता रहा उसने कहा कि मैंने एक शख्स को देखा जो कि पैदा हुआ था कि उसकी जो स्किन थी वो बंद यानी आंखें उसकी नजर नहीं आती थी His skin was basically had gone on top of the eyes and there was nothing that you could see. It was just skin. Okay? So he said, I saw that man near the Zari of Imam Raza alayhi salatu wasalam and I start seeing as if somebody as a drawer, as a painter is making eyes on that face. Jaise koi pencil ke saath na aankhein bana raha hai. When I saw that, he said, I screamed. And as soon as I screamed, people thought something of a miracle had happened to me. And log meri taraf aane lage. Maine kaha ki nahi, mujhe kuch nahi hua. I'm okay. He said, I saw Imam Raza alayhi salam give eyes to that person who was born that could not see because the skin was covering the eyes. So once I saw, my conviction was there. हमें अगर यकीन की हालत पैदा करनी है तो खुदा के साथ राबता कर रखें खुदा से कहें कि ऐ खुदाया मैं चाहता हूं कि तू मुझे अपनी रूह की आंखों से जहन्नुम को दिखा दे अपनी रूह की आंखों से जन्नत को दिखा दे अपनी रूह की आंखों से रोजे माशर को दिखा दे यानी मुझे इस तरह से दिखा दे कि उस यकीन के बाद मैं तेरी एक नाफरमानी ना करूं मुझे यकीन दिला दे कि तू मुझे देख रहा है मुझे यकीन दिला दे कि तू मुझे सुन रहा है मैं अभी अपने जहन के अंदर अपने नफ्स की गहराई के अंदर एक बात कहता हूं एक सवाल पूछता हूं मुझे इसका जवाब दे दे खुदा को इम्तिहान करके देख हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पूछा था मैं देखना चाहता हूं देख लिया यकीन आ गया हाँ यकीन पहले भी था लेकिन अब मंजिल बढ़ गई है करबला के जो इमाम हुसैन के असहाब थे उन्होंने जन्नत को देखा हुआ था यकीन की उस मंजिल पे थे कि उनको पता था कि अगर इमाम हुसैन के साथ रहेंगे तो जन्नत मिलेगी अगर इमाम हुसैन के साथ रहेंगे तो वो जन्नत मिलेगी जहां पे इमाम हुसैन है हमें वो जन्नत नहीं चाहिए जिसमें हुसैन ना हो हमें वो जन्नत चाहिए जिसमें हुसैन हो
एक असाबी रो रहा है, इमाम हुसैन उसके पास, क्यों रो रहे हो? कहने लगा मौला, इमाम ने उसको तसल्ली दी कि रोना जाओगे, मेरे नाना जो हैं तुम्हें हौज़े कौसर से जो है वो पिलाएंगे, सही हो जाओगे, सब ठीक हो जाए। कहने लगा कि मैं इस वजह से नहीं रो रहा कि शहीद हो जाऊंगा, कहता है कि मैं रो इस वजह से रहा हूँ कि मैं चला जाऊंगा और मेरे और आपके दरमियान में दूरी आ जाए। मेरे रोने की वजह ये नहीं है, मैं उस बात से रो रहा हूँ कि मेरे और आपके दरमियान में दूरी आ जाएगी, ये मुझे बात तड़पा रही है। इमाम हुसैन ने कहा जाओ, मैं तुम्हारे पीछे पीछे। और वो शख्स मैदान करबला में फिर अपने चेहरे पे मुस्कुराहट लेके गया। इमाम हुसैन के असहाब अजीब यकीन की मंजिलों पर थे। शबे आशूर बीबी जैनब पूछ रही है, भाई इनका आपने इम्तिहान ले लिया? खैमों के बाहर असहाब खड़े हैं, तलवारें गर्दनों पर हैं, आंखों से आंसू हैं, हमसे क्या खता हुई, क्या खता हुई कि बीबी जैनब पूछ रही है? सिर्फ ये पूछना। इमाम हुसैन से क्या कहा कि अगर अब भी चाहें तो हम अपनी गर्दनों को उड़ा दें। हमारे अंदर वो यकीन है, हम अपने इमाम से 1200 साल से दूर हैं। आया कभी हम उसके फिराक में रोए, कभी हम मुस्तरब हुए कि मौला जुमा का दिन आप नहीं आए? 40 साल से मैं इस दुनिया में आपके फराक में जिंदगी कर रहा हूँ, मेरी आंखों ने सब कुछ देख लिया है, मेरी आंखें सबको देख पाती हैं, मेरी आंखें हर उस शख्स को देख पाती हैं जिससे मुझे मोहब्बत है, लेकिन आपको मेरी आंखें अभी तक नहीं देख पाई। आया हमारे अंदर वो यकीन है? आया हम उस तरह से तड़प रहे? कश्मीर में एक शख्स के जनाजे में जब तलकीन पड़ी जाती थी, इमाम का नाम आता था, उसका जनाजा खड़ा हो जाता था। पूछा गया कि ये क्या है, किस तरह से इसने जिंदगी की? उसने कहा कि ये शख्स तलवार को तकिए के नीचे रख के सोता था कि अगर इमाम आए तो मेरे पास तलवार। इस तरह से उसने जिंदगी की। हम किस यकीन की मंजिल पर हैं? अगर आपने करबला की तरफ निगाह करें, अजीब यकीन की मनाजिल आपको नजर आती हैं। बीबी जैनब ने सबकी शहादतें देखी। एक अजीब, मेरी बीबी उम्मुल मसाइब, उम्मुल मसाइब यानी मसाइब की माँ, एक अजीब, ये जो दिल था बीबी जैनब का, एक अजीब दिल है, यानी एक हमारी अकल से हम नहीं समझ सकते कि कैसा दिल है कि टीला जैनबिया पे खड़ी है। वो भाई जिसके बगैर बीबी को चैन नहीं था, सुकून नहीं था, जिस भाई को अपनी बहन के बगैर सुकून नहीं आता था, जो करबला के मैदान से 3 दफा आया देखने के लिए कि खैमे ठीक हैं, बहन ठीक है, कोई आदा तो नहीं आए, ये बहन खड़ी टीला जैनबिया पर अपने भाई का सर शिमर के हाथों के अंदर देखती है कि बालों से पकड़ा हुआ है भाई का सर, तन से जुदा है। लेकिन ये बहन एक अजीब, अपने भाई से जब भाई ने खुदा हाफिज कहा था, अलविदा कहा था कि मेरी बहन तुमने अब हिम्मत करनी है। कैसी हिम्मत, अजीब, इमामत को दुलासा दे रही है कि या इमाम आप हौसला रखें। मैं कैसे हौसला रखूं,
शोहदा की लाशें हैं, उड़ो कफन है, सरतन से जुदा है। आप हौसला रखें, इस जगह पे लोग आएंगे, इस जगह पे लोग आके रोएंगे। एक अजीब दिल, शाम गरीबा में जो ज़ैनब है वो बहुत मुख्तलिफ है। छोटे छोटे बच्चों को कभी इकट्ठा कर रही हैं, कभी सकीना जो ज़मीन पर बेहोश हो गई उनको उठा रही हैं, कानों से खून, बालियां खींची हुई, बच्चों को इकट्ठा कर रही हैं, कभी इमामत को जलते हुए खैमे से निकाल रही हैं। अब ये शाम गरीबा के बाद की भी ज़ैनब बहुत मुख्तलिफ है। हाथों में रसन है, अजीब, बाजुओं में रसन है, बगैर जीन के ऊंट पर करबला के मैदान की तरफ से लेके जा रहे हैं। ये हजरत अब्बास का गिरना, हजरत अब्बास भी जब गिरे थे तो बाजू कलम थे, बाजुओं से, हाथों से इंसान अपने चेहरे को बचाता है। यहाँ पे बीबी ज़ैनब जब ऊंट से गिरी हैं, हाथ रसन में, बाजू रसन में बंधे हुए हैं, किस अंदाज में गिरी हैं ये नाकाबिल तसव्वुर बात है। कूफा का बाजार, अब तसव्वुर कर सकते हैं कि कैदियों की तरह लाया जाए रसूल की बेटियों को। रसूल की बेटियां कह रही हों कि इन सरों को हमारे से आगे ले जाओ ताकि इन नामहरमों की निगाहें उन सरों पे पड़ें, इनकी निगाहें हमारे खुले हुए बालों की तरफ ना आए, हमारे सर जिन पे चादर नहीं है उनकी तरफ निगाह ना आए। ये अजीब दिल है ज़ैनब का, दरबार में कैदी है लेकिन आवाज से वो जो के हुक्मरान है उसको समझा दिया कि मैं अली की बेटी हूं, हाथ रसन में है लेकिन मजबूर नहीं हूं। लेकिन सबसे ज्यादा मुश्किल बीबी ज़ैनब के दिल को उस वक्त पड़ी कि जब बीबी सकीना गोद में इमाम हुसैन का सर लिए हुए थे, अपने चेहरे को चेहरे से लगाए हुए थे, आंसुओं से गालें गर्म थीं, इमाम हुसैन के सर्द गालों के साथ लगा के जब बीबी सकीना की गालें सर्द हुई हैं और बीबी सकीना उस जिंदान में, उस खराबे में जब गिरी हैं, उस वक़्त बीबी ज़ैनब का दिल खुदाया हम रोते हैं, हम रोते हैं कि इन मसाइब पर, हम बीबी ज़ैनब के मसाइब पर रोते हैं। हमारी गैरत, हम मसाइब पर रोते हैं बीबी के इफ़त के हवाले से। वो बीबी जिसकी कि इफ़त की मिसाल नहीं मिल सकती, और आज ऐसा होता है कि हमारी बहनें खुद जिनके सरों पर चादर नहीं है वो ज़ैनब के चादर के लुटने पर रोती। कभी ज़ैनब के दिल की तरफ निगाह की कि ज़ैनब के दिल पर क्या बनती है कि जब वो रसूल की बेटियों को बग़ैर चादर के देखती। खुदाया हमारे इन आंसुओं की तवस्सुल से हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे, हमें इस्लाम को सीखने की, उसके ऊपर अमल करने की तौफीक अता फरमा। खुदाया हमारे इमाम को जल्द अज जल्द ले आ, खुदा हमें यकीन के मनाजिल पे ले जा, तस्लीम के मनाजिल पे ले जा। खुदा शहदा के दर्जात को बुलंद कर, खुदाया उस राह को रिहाई दे, खुदाया जो भूखा हो उसको खाना खिला, खुदाया वो मुसलमान हमारे छोटे छोटे बच्चे और बहनें जिनको के शहीद किया जा रहा है, खुदाया उन ज़ालिमों को निस्त नाबूद कर। खुदाया हमें वो तौफीक अनायत फरमा जो तूने अपने अवलिया को अनायत फरमाई।
हमारे अमाल को खालिस कर दे। वाच में हुसैन।